A very good morning, everyone, guys. Okay, let us start with the class of economics. Live from home वाले बच्चे, YouTube वाले बच्चे, please confirm करके बता दो, am I live, am I audible, am I visible? Guys, please confirm me. क्या मैं audible हूँ, क्या मैं visible हूँ? Okay, guys, come on, hit the like button. जल्दी से एक बार like button hit कर दो दोस्तों. ठोको like button, ठोको. चलो. सुनो, इकोनॉमिक्स का पहला क्लास ऑलरेडी हो चुका है, याद है सब कुछ? एक बार हम लोग ब्रीफली बहुत क्विकली रिवीजन कर रहे हैं. ओके, चलो लेट अस स्टार्ट. बोलो, द वर्ड इकोनॉमिक्स ओरिजिनेट्स फ्रॉम अ ग्रीक वर्ड ओइकोनोमिया. ओइकोनोमिया का मतलब मैनेजमेंट ऑफ द हाउस होल्ड. कितनी बार ओइकोनोमिया की जगह ओइकोनोमिकोस भी हो सकता है, एक ही मतलब है क्या? हाँ, मैनेजमेंट ऑफ द हाउस होल्ड. Who is the father of economics? Adam Smith. He wrote a book that got published in the year 1776. Book ka naam batao. An inquiry into the nature and causes of wealth of nation. Economics is dash. Adam Smith ne ek refine kiya. Science of wealth. Iska ek bhai tha jiska naam tha J.B. Smith. Economics is a science which deals with wealth. यानी दोनों का ही डेफिनेशन सिमिलर था क्या? Yes. क्या चीज से रिलेटेड था? वेल्थ, साइंस ऑफ वेल्थ. क्लियर है क्या यहां तक? चलो फिर नेक्स्ट. दो इकोनॉमिस्ट आए जिन्होंने वेल्थ के बारे में बात तो किया, लेकिन मटेरियल वेलफेयर, वेलफेयर के बारे में बात किया, लेकिन कौन सा वेलफेयर? तो इसलिए उनके डेफिनेशन को साइंस ऑफ मटेरियल वेलबींग भी बोला जाता है. दो नाम बताओ, Alfred Marshall and A.C. Pigou. Alfred Marshall ने क्या बोला? Economics is a study of mankind in the ordinary business of life. और Pigou के definition में तीन letters क्या था, तीन words क्या था? Measuring rod of money. Pigou गया, king of the jungle आया. Very good. Lionel Robin, who said economics is a science of dash, choice making. Human wants are unlimited. Resources are limited. Resources have alternative uses, and therefore we have to make a choice. And so economics is a science of choice making. Very good. Clear है? ये किसने बोला था? Robin. ये सब किसका definition है? Robin का. किसका definition है बताओ? Robin. इसके बाद कौन है? Sixth. Paul A. Samuelson, who talked about the concept of dash. Very good. Growth के बारे में बात किया, sustainable development के बारे में बात किया. And the ultimate economist gave the mind-blowing definition. Economics is what economists do. Bolo mere sang, economics is what economists do. Given by Jacob Winner. Business economics ka definition kisne diya tha, bataiye? Very good. Joel Dean. Business economics ko kisne define kiya tha? Joel Dean. Scope of business economics bataoge? Business economics ke andar kya kya aata hai? Scope, number one. Very good. Linear programming. ब्रेक इवन एनालिसिस, कॉस्ट एनालिसिस, कैपिटल बजेटिंग, रिग्रेशन बोल दिया ना, लीनियर प्रोग्रामिंग भी बोल दिया, हो गया. वेरी गुड. कैपिटल बजेटिंग ऑल्सो डन, ब्रेक इवन एनालिसिस, कॉस्ट एनालिसिस, याद है ना आपको ये सब? चलो अब आज हम लोग नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ से. तो अगर किसी का पहला क्लास छूटा हुआ भी है, अब यहाँ से आप समझोगे. द फ्रेश टॉपिक स्टार्ट फ्रॉम हियर. ओके, सो द चैप्टर नंबर वन that is talking about nature and scope of business economics will take in total 3 lecture. ek lecture ho chuka, 2 lecture bacha hai, ye chapter khatam. introduction hai, kuch nahi isme, kuch bhi tumko samajhne ka lag raha hai such, but fir bhi yaad ho gaya ki nahi batao? class karoge, class mein sab kuch yaad ho jayega, that is my guarantee. okay, now close your book, close your copy and just chill. hum dekh rahe tum log apna copy khol li hai, copy band karo, enjoy, just chill. चलो शुरू करते हैं. पूरा 2 से 3 दिन बाद मिल रहे हो मेरे से? याद आया मेरा? मिस किया मेरा क्लास को? हाँ या ना? वेरी गुड. एक खुशखबरी और है, कल का क्लास भी ऑफ है मेरा, और परसों का भी क्लास ऑफ है. ये तुमको तो खुश होना चाहिए. नहीं, लॉ जो है ना, इंटर के बच्चे हैं ना, इंटर के बच्चे, उनका एग्जाम्स आ रहे हैं ना अभी मई में. महादरबार है, देखा नहीं YouTube में? लॉ का महादरबार लगेगा, और मैराथन तो आप जानते ही हो ना, सुबह से लेकर रात तक चलता है. तुम ये मत सोचना कि हम यहाँ नहीं आएंगे, हम यहीं रहेंगे. तुम लोग मिल लेना मेरे से यहाँ पे, बाकी क्लासेस तो होगा ही ना आपका,
खाली मेरा क्लास ऑफ रहेगा दो दिन बिकॉज ऑफ द लॉ का महादरबार, ठीक है? तो ऐसे तुम लोग मुंह मत बनाओ, तुम लोग का भी जब एग्जाम होगा तुम लोग का भी महादरबार होगा, फिर बाकी बच्चे ऐसे बोलेंगे तो नहीं चलेगा ना, सपोर्ट करो यार, ठीक है? और इनफैक्ट जो आपके सीनियर बच्चे हैं ना, इंटर का एग्जाम देंगे मई जून 24 में, उन्हें बोल देना फ्री सेशन ले रही है मैम लॉ का महादरबार, बोलना आ जाने अटेंड करने, ठीक है? आग उगलने वाला सेशन होने वाला है, तुम लोग मत आ जाना, कुछ समझ में नहीं आएगा। कैसे आएगा बताओ, अभी लॉ का एबीसीडी नहीं पढ़ा है। लॉ में कुछ पढ़ा है क्या अभी तक मेरे से? खाली पढ़ा है व्हाट इज लॉ, चलो। लेकिन अब जो लॉ का नेक्स्ट क्लास होने वाला है ना, इसीलिए आज लॉ का क्लास नहीं रखे, जानते हो, नहीं तो फिर गैप हो जाएगा ना, फिर वो मजा किरकिरा हो जाएगा। अब जब लॉ का क्लास चालू होगा ना, हम सच बता रहे हैं, मतलब आई एम जस्ट एक्साइटेड एंड वेटिंग फॉर दैट डे कि बस मैं तुमको लॉ पढ़ाना चालू करूं। तो मैम वो दो दिन क्या किया था? पढ़ाया था, बट ठीक है यार, वो इंट्रोडक्शन सेशन था, अभी लॉ तुमने पढ़ना चालू नहीं किया मेरे से, ठीक है? सो आई एम वेरी मच एक्साइटेड। आर यू गाइज एक्साइटेड? अभी हम लोग पढ़ रहे फिलहाल इकोनॉमिक्स, ठीक है? सुना, इकोनॉमिक्स का दो ब्रांच है, बोलो मेरे संग क्या? इकोनॉमिक्स का कितना ब्रांच है? दो, माइक्रो एंड मैक्रो। बोलो क्या? माइक्रो एंड, देयर आर टू ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स, वन इज माइक्रो द अदर वन इज मैक्रो। एक ब्रांच है माइक्रो इकोनॉमिक्स और दूसरा क्या है बताओ? मैक्रो। इनफैक्ट आपके सिलेबस में हम लोग जो अब आगे के सेशन से पढ़ने वाले हैं वो क्या माइक्रो ही स्टार्ट करेंगे? हाँ, डिमांड, सप्लाई, प्रोडक्शन, कॉस्ट, रेवेन्यू, मार्केट, सब किसके अंदर है? माइक्रो। तो मैम माइक्रो इकोनॉमिक्स होता क्या है वो बताइए ना। माइक्रो इकोनॉमिक्स इज दैट ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स विच डील्स विद इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग। विच डील्स विद व्हाट? इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग एंड नॉट विद द डिसीजन मेकिंग ऑफ अ कंट्री एज अ होल। एक इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग से जो डील करता है उसको क्या बोलते हैं? माइक्रो। क्या पूरे कंट्री से डील करता है? नहीं। तो जो पूरे कंट्री हिंदुस्तान इंडिया के डिसीजन मेकिंग से डील करता है उस ब्रांच को क्या बोलते हैं? माइक्रो। सो माइक्रो इकोनॉमिक्स रेफर्स टू दैट ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स विच डील्स विथ इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग। विच डील्स विथ क्या? इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग। इंडिविजुअल यानी किसका? आपका, मेरा? नहीं, फर्म का। फर्म मतलब इंडिविजुअल कंपनी। यू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन फर्म एंड इंडस्ट्री? एनीवन, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ फर्म एंड एन इंडस्ट्री? बोलिए। वेरी गुड। इंडस्ट्री का मतलब होता है कलेक्शन ऑफ फर्म, और फर्म एक इंडिविजुअल। व्हाट इज योर नेम? प्रतीक, सिट डाउन। जैसे प्रतीक फर्म हो गया और ये क्लासरूम क्या, सॉरी, प्रतीक इंडिविजुअल हो गया, हाँ, फर्म हो गया, और ये क्लासरूम क्या हो गया? इंडस्ट्री। समझ में आया? तो वैसे ही वहां पे क्या होता है, माइक्रो में हम लोग पूरा इंडस्ट्री का बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग एक सिंगल फर्म का, एक सिंगल कंपनी का बात कर रहे हैं। तुम्हारे कस्टमर अगर तुमको छोड़ के चले गए तो तुम्हारा क्या हालत होगा? तुम्हारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना है? तुम्हारा डिमांड कितना है प्रोडक्ट का? तुम्हारा सप्लाई कितना है प्रोडक्ट के लिए? तो ये क्या हो गया? इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग। सो इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग इज ऑल्सो कॉल्ड एज माइक्रो इकोनॉमिक्स। इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग इज ऑल्सो कॉल्ड एज माइक्रो इकोनॉमिक्स। पूरे कंट्री का जीडीपी का क्या होगा? इन्फ्लेशन का क्या होगा? बैलेंस ऑफ ट्रेड का क्या होगा? बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्या होगा? अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम इन इंडिया। ये एक इंडिविजुअल का बात हो रहा है कि पूरे हिंदुस्तान में जितने भी फर्म है सबका बात हो रहा है, सबका। तो वो क्या हो गया? मैक्रो। वो क्या हो गया? मैक्रो। तो जहां माइक्रो डील्स विथ इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग, मैक्रो डील्स विथ डिसीजन मेकिंग ऑफ द कंट्री एज अ होल। यस और नो? कैन आई से एग्रीगेट डिसीजन मेकिंग? तो इसीलिए मैक्रो इकोनॉमिक्स का और एक नाम है, एग्रीगेटिव इकोनॉमिक्स। क्या नाम है बताओ? एग्रीगेटिव इकोनॉमिक्स। एग्जाम में क्वेश्चन आता है विच ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स इज कॉल्ड एज एग्रीगेटिव इकोनॉमिक्स, क्या बोलोगे? मैक्रो। और माइक्रो किससे डील करता है? इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग। मैक्रो किससे डील करता है? डिसीजन मेकिंग ऑफ द कंट्री एज अ होल। मैक्रो किससे डील करता है? डिसीजन मेकिंग ऑफ द कंट्री एज अ होल। सुना, माइक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद द प्रॉब्लम ऑफ रिसोर्स एलोकेशन। किसके संग बताओ? डील्स विद द प्रॉब्लम ऑफ कैसे रिसोर्स वगैरह एलोकेट करना है। ये कौन सा ब्रांच बताता है? बोलो, कौन सा बताता है? माइक्रो। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है विच ब्रांच डील्स विद द प्रॉब्लम ऑफ रिसोर्स एलोकेशन, क्या बोलोगे? माइक्रो। कोई दिक्कत यहां तक? एग्जाम्पल बताओगे माइक्रो का? अभी मैंने बोला प्रोडक्ट का प्राइस कितना रखना है, प्रोडक्ट प्राइसिंग,
डिमांड सप्लाई, इंडिविजुअल डिमांड इंडिविजुअल सप्लाई, ठीक है। फिर उसके बाद कॉस्ट स्ट्रक्चर ऑफ द फर्म, रेवेन्यू मार्केट स्ट्रक्चर ऑफ द फर्म, क्लियर है। ये सब क्या चीज का एग्जांपल हो गया, माइक्रो। मैक्रो का एग्जांपल जीडीपी, नेशनल इनकम ऑफ द कंट्री, अनएम्प्लॉयमेंट लेवल, इन्फ्लेशन प्रॉब्लम इन इंडिया। इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है, महंगाई। राइज इन द प्राइस लेवल, फॉल इन द परचेजिंग पावर। कोई डाउट है क्या यहाँ तक, क्लियर? सो दिस कंप्लीट्स योर टू ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स। बोलो, व्हाट आर द टू ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स, माइक्रो एंड। अब एग्जाम में तुमको एक क्वेश्चन पूछता है, द वर्ड माइक्रो इज डिराइव फ्रॉम अ ग्रीक वर्ड। जैसे वहां पे किया था ना, इकोनॉमिक्स किससे डिराइव होता है, ग्रीक वर्ड और इकोनोमिया। माइक्रो भी एक ग्रीक वर्ड से डिराइव हुआ है। तुमको सुनकर ईजी लगेगा, हंसी आएगा, ग्रीक वर्ड भी माइक्रो है, वो एम आई के आर ओ है। ये इंग्लिश में क्या है, एम आई, ये ग्रीक वर्ड से डिराइव हुआ है। किससे बताओ, ग्रीक वर्ड, स्पेलिंग बताओ ग्रीक वर्ड का क्या है, माइक्रो। वेरी गुड, ग्रीक वर्ड क्या है, माइक्रो। व्हाट इज अ ग्रीक वर्ड, एम आई के आर ओ, विच मीन्स स्मॉल। माइक्रो का मतलब क्या होता है, स्मॉल, दिख रहा है। और मैक्रो, मैक्रो तुम आप खुद गेस कर लो क्या होगा। हाँ, किससे डिराइव हुआ है बोलो, ग्रीक वर्ड एम ए। अब ये सब कुछ पढ़ाने लायक है क्या, बताओ। मैक्रो का मतलब क्या होता है, लार्ज। लग रहा है नर्सरी में बैठे हो। बोलो, स्मॉल का ऑपोजिट क्या होता है बाबू, लार्ज। माइक्रो किससे डिराइव हुआ है बाबू, ग्रीक वर्ड। ग्रीक वर्ड क्या है, एम आई के आर ओ, माइक्रो मीनिंग स्मॉल, मैक्रो ग्रीक वर्ड एम ए के आर ओ मीनिंग लार्ज। अभी थ्रू विद दिस, कोई डाउट है, वापस से बोलो, व्हाट आर द टू ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स, नंबर वन माइक्रो, नंबर टू मैक्रो। माइक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम, इट ऑल्सो डील्स विद द प्रॉब्लम ऑफ रिसोर्स एलोकेशन, इंडिविजुअल प्रोडक्ट प्राइसिंग, फैक्टर प्राइसिंग, डिमांड सप्लाई, कंज्यूमर बिहेवियर। ये सब क्या चीज के एग्जाम्पल है बताओ, माइक्रो। मैक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद वॉट, बोलो, डिसीजन मेकिंग ऑफ द कंट्री एज अ होल, विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज एग्रीगेटिव इकोनॉमिक्स। एग्जाम्पल जीडीपी, नेशनल इनकम, इन्फ्लेशन, बीओपी, बीओटी। ये बीओपी कौन है, बैलेंस ऑफ पेमेंट। बीओटी क्या है, बैलेंस ऑफ ट्रेड। तो ये सब क्या चीज हो गया, मैक्रो इकोनॉमिक्स। कोई दिक्कत यहां तक, सो दिस कंप्लीट्स योर टॉपिक ऑफ टू ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स। आर वी थ्रू विद दिस, सुनना ध्यान से, टू ब्रांच तो क्लियर हो गया। नेक्स्ट, इकोनॉमिक्स क्या है, बोलो क्या है, साइंस है कि आर्ट है। मैम हम लोग को तो लगता है, हम लोग कॉमर्स स्ट्रीम से, हम लोग दोनों ही नहीं पढ़ रहे, साइंस भी नहीं पढ़ रहे, आर्ट भी नहीं पढ़ रहे, तो ये पूछे ना कॉमर्स है कि नहीं। सुनना, इकोनॉमिक्स बोला गया इज नॉट अ प्योर साइंस, इकोनॉमिक्स इज नॉट अ प्योर साइंस, इकोनॉमिक्स इज नॉट अ प्योर आर्ट, इट इज अ मिक्सचर ऑफ बोथ। वाह, कॉमर्स स्टूडेंट्स आर फार मोर इंटेलिजेंट देन द साइंस वन। हम लोग साइंस भी पढ़े, आर्ट्स भी पढ़े, दोनों का मिक्सचर पढ़े। तो इकोनॉमिक्स इज अ मिक्सचर ऑफ साइंस एंड आर्ट, इट्स नॉट अ प्योर साइंस, इट्स अ सोशल साइंस, इट्स नॉट अ प्योर साइंस, इट्स अ सोशल साइंस। व्हाट इज सोशल साइंस, व्हाट इज कॉल्ड अ सोशल साइंस, तुमको पता है, इकोनॉमिक्स बिजनेस में अप्लाई हो रहा है, डिसीजन मेकिंग के लिए। बिजनेस इकोनॉमिक्स पढ़े थे ना हमने, कहाँ पे अप्लाई हो रहा है, बिजनेस में, क्या करने के लिए, डिसीजन लेने के लिए, ये प्रोडक्ट बनाना है नहीं बनाना है, कस्टमर को डिस्काउंट देना है नहीं देना है, समझ में आ रहा है। तो कहाँ यूज हो रहा है, बिजनेस इकोनॉमिक्स में। तो बिजनेस में ना, देर आर मेनी न्यूमरस इंडिविजुअल जिससे आपको डील करना है, और अलग अलग इंडिविजुअल अलग अलग साइकोलॉजिकल बैकग्राउंड से आते हैं, विच इज वेरी डिफिकल्ट टू प्रेडिक्ट, सो दैट इज वाई इट इज कॉल्ड एज सोशल साइंस। वापस से सुनो क्या बोला, इकोनॉमिक्स इज सोशल साइंस बिकॉज इट हैज टू डील विद बिहेवियर ऑफ न्यूमरस पीपल विच इज वेरी कॉम्प्लेक्स टू अंडरस्टैंड। और सोसाइटी मतलब ही तो सोशल साइंस हुआ ना, सोसाइटी मतलब क्या, अलग अलग लोग, तो ये भी तो अलग अलग लोग के बिहेवियर से कंसर्न है, दैट इज वाइट इज कॉल्ड एज वॉट, सोशल साइंस। क्लियर है? अब जैसे आप एक ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे, आपको शायद पता होना चाहिए अलग से एक एचआर डिपार्टमेंट होता है, फुल फॉर्म बताओ, वेरी गुड, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट। पता है उन लोग का काम क्या होता है बताओ, हाँ, रिक्रूटमेंट करता है, ट्रेनिंग करता है, एम्प्लॉई लोग को संभाल के रखता है, मोटिवेट करके रखता है, भाग जाएगा ना नहीं तो छोड़ छोड़ के। तुम सोचो एम्प्लॉई किसी का होता है क्या, कल को तुम ही सोच लो, तुमको पीडब्ल्यूसी में जॉब मिल गया, एनवाई से ऑफर आता है 5 लाख ज्यादा देंगे, आ जाओ, तो भाग कर जाओगे कि नहीं, जाओगे ना भाग कर, तो कुछ तो रखना पड़ेगा ना तुमको रोकने के लिए, तो वो रोकने के लिए कौन फैक्टर होता है बताओ, इन लोग का रोल होता है, नहीं तो सब छोड़ छोड़ के भागेंगे ना, थोड़ा सा कोई और सैलरी दिया। जैसे आपको पता है अभी क्या हुआ था, जैसे टाटा, टाटा क्या किया, एयर इंडिया को खरीद लिया ना, तो
तो अब एयर इंडिया टाटा के अंदर आ गया, इतना सारा टाटा का जो है फ्लाइट्स वगैरह बढ़ गया, क्रू का काम बढ़ गया, अब टाटा के पास उतना मैन पावर नहीं है। तो टाटा तुमको पता है क्या, और टाटा इज नोन फॉर फिलैंथ्रोपी, डू यू नो दैट और नॉट, टाटा जो है वो बहुत फेमस है क्या चीज के लिए, चैरिटी वगैरह के लिए, उसका एक अच्छा कॉर्पोरेट इमेज है, कल्चर इज वेरी गुड, एवरीवन इज फैसिनेटेड टू वर्क विद टाटा। तुम एज अ कंज्यूमर टाटा का प्रोडक्ट का बात करो, टाटा टी वाह, टाटा होटल कौन सा है, ताज वाह वाह ताज, सुनवा रहे, मतलब टाटा से एक फैसिनेशन है ना, एक ब्रांड इमेज है, जिससे आपको एज अ कंज्यूमर फैसिनेशन है ना, वैसे इंप्लॉयज को भी वैसा ही उतना ही फैसिनेशन है। तो टाटा ने क्या किया, इंडिगो के क्रू मेंबर्स को ल्योर किया, ओपनली ऑफर दे दिया कि मैं हम इतना इतना रुपया देंगे आ जाओ, तो इंडिगो का कितना सारा जो लोग है ना छोड़कर कहां चला गया, टाटा में। तो हमारे क्या बोल रहे हैं, तो एक स्ट्रॉन्ग मेंबर का दरकार है ऑर्गेनाइजेशन में, जो एम्प्लॉय लोग को क्या करके रख सके, मोटिवेट करके पकड़ के बांध कर रख सके। और तुमको पता है यहाँ तुम लोग भी जितना जन बैठा है, तुमको नहीं लगता सबका बिहेवियर अलग अलग है, सबका माइंड सेट अलग अलग है, क्या सेम है क्या, एवरीवन इज हैविंग डिफरेंट लाइकिंग, डिफरेंट एपेटाइट, डिफरेंट साइकोलॉजिकल बिहेवियर। तो मेरे को सबको एक संग मैनेज करके चलना पड़ता है, सभी को खुश रखना पड़ता है, तो वही तो एचआर मैनेजर का काम है, समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं। तो इसीलिए बोला ये सोशल साइंस से कम नहीं है, क्लियर। तो इकोनॉमिक्स क्या है, सोशल साइंस, बिकॉज इट इज कंसर्न्ड विद ह्यूमन बिहेवियर विच इज वेरी डिफिकल्ट टू प्रेडिक्ट, क्लियर है। अब सुनो, इसको साइंस बोला गया, चार चार पॉइंट्स है उसकी वजह से, और आर्ट भी बोला गया क्या, हाँ, बट क्या ये प्योर आर्ट या प्योर साइंस है, क्या दोनों का मिक्सचर है क्या? तो क्या बोलोगे, इकोनॉमिक्स इज बोथ, बोलो क्या, साइंस एंड, साइंस भी और आर्ट भी है क्या, बोलो साइंस भी और, सुनना अब इसको आर्ट क्यों बोला गया और साइंस क्यों बोला गया। सबसे पहले अगर हम बात करें साइंस का, किसका बात करें, अगेन मैं आपको बता दे रही हूँ ये चैप्टर हाईली प्योरली थ्योरेटिकल चैप्टर है, बट फिर भी तुम देख लो इतना थ्योरेटिकल चैप्टर को किस तरह से तुमको प्रैक्टिकली पढ़ाया जा रहा है, इसका अंदाजा तुमको लग गया होगा। और जो बच्चा ध्यान देकर सुन रहा है उसको क्लास में सब कुछ याद हो गया होगा, है कि नहीं, बोलो। इकोनॉमिक्स को क्या बोला गया, साइंस, क्यों? अब देखो क्या क्या पॉइंट बोला है इन लोग, जिसका कोई सर पैर नहीं है बट आपको याद करना पड़ेगा क्या बोला, सुना, क्यों साइंस है, साइंस एक बॉडी ऑफ नॉलेज है, तभी तो हम लोग छोड़ के आए हैं यहाँ। साइंस का बुक देखा है, फिजिक्स केमिस्ट्री का मोटा मोटा बुक, केमिकल लोचा होते रहता था, कुछ घुसता था तुम्हारे दिमाग में केमिकल लोचा, तुम्हारा खुद का केमिकल इंबैलेंस हो जाता होगा माथा में, इसलिए तुम लोग छोड़ दिया ना साइंस। एनीवन फ्रॉम साइंस बैकग्राउंड राइट नाउ शिफ्टेड टू कॉमर्स, ऐसा कोई बच्चा साइंस से आया है कॉमर्स में छलांग लगाया, कभी तो साइंस पढ़ा हो यार, 9-10 में लेबोरेटरी में गए हो, टेस्टिंग करने में मजा आता था, टेस्टिंग करने में मजा आता था, नहीं अच्छा लगता था आपको एक्सपेरिमेंट करना, कि कुछ पल्ले ही नहीं पड़ता था, लॉस्ट हो जाते थे। अच्छा लॉ तब तो तुम लोग स्केलेटन देखा होगा जाकर बायोलॉजी लैब में, खाली वो भी बचपन में बच्चे लोग छुप छुप कर देखता था लैब में जाकर, तुम लोग भी देखता था क्या, ऊपर में स्केलेटन है देखकर आते हैं चलो। हाँ तो तुम लोग मतलब तुम लोग सोचो इतना अनफॉर्चुनेट है, तुम लोग को लेबोरेटरी भी देखने का मौका नहीं मिला, कोविड वाले बच्चे बेचारे लेबोरेटरी भी नहीं देखे, कोई नहीं देखा लेबोरेटरी, टेस्टिंग वगैरह किए हो, वेरी गुड। तो देखते थे अलग अलग, मतलब साइंस का अलग अलग सब्जेक्ट है, इट्स अ सिस्टमेटाइज बॉडी ऑफ नॉलेज, और हर जगह खाली इसका कॉज ये है, इसका इफेक्ट ये है, इसका कॉज ये है, इसका इफेक्ट ये है, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन। तो वही बात यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे ये बोल रहा है इकोनॉमिक्स इज ऑल्सो जस्ट लाइक अ साइंस, क्या बताओ, सिस्टमेटाइज बॉडी ऑफ नॉलेज, बोलो क्या है, सिस्टमेटाइज बॉडी ऑफ एस्टैब्लिशिंग, क्या अभी तो बोला एस्टैब्लिशिंग, क्या कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, क्या एस्टैब्लिश कर रहे बताओ, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, अरबी थ्रू विद दिस। फिर दूसरा क्या बोला, क्यों इकोनॉमिक्स को साइंस बोला गया है, कैपेबल ऑफ फोरकास्टिंग, साइंस में तुम फोरकास्टिंग वगैरह करते थे, रेड लिटमस टू ब्लू हुआ तो बताओ क्या है, ब्लू टू रेड लिटमस हुआ बताओ क्या है, अरे एसिड बेस का लिटमस टेस्ट, कहाँ से आए हो आप, कभी पढ़ा ही नहीं है क्या साइंस, 7 में तुम पढ़ा था रेड लिटमस का टेस्ट और ब्लू लिटमस का टेस्ट, 7 में ही, 7 में करके दिखाया तुम लोग को रेड टू ब्लू, ब्लू टू रेड, तो बता क्यों नहीं पा रहे हो फिर। अच्छा एक बताओ तो, एक एक ऐसा स्मेल आता है एकदम, मतलब सड़ा हुआ अंडा का स्मेल आता है, रॉटन एग्स की तरह पंजेंट स्मेल, क्या रिलीज होता है, सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड रिलीज कर देगा और पूरा शरीर जल जाएगा तुम्हारा, एकदम पंजेंट स्मेल आता है, नहीं सुना, H2S,
हाइड्रोजन सल्फाइड, वेरी गुड। छोड़ो ना, हम लोग को क्या करना है, ठीक है? बट ऐसे ही तुमको बता दिए, केमिस्ट्री जो है ना मेरा फेवरेट सब्जेक्ट हुआ करता था, मेरे को बहुत मजा आता था केमिस्ट्री पढ़ने में। सुना भी, हाँ तुमको कोई और केमिस्ट्री अच्छा लगता है बट हमको वो वाला अच्छा लगता था, बोरा केमिस्ट्री तो कोई और है मेरा। देख रहे इसका हालत देखो बच्चा का, तुम लोग का हम केमिस्ट्री का बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है? हम लोग साइंटिफिक केमिस्ट्री का बात कर रहे हैं, तुम्हारा लव केमिस्ट्री का बात नहीं कर रहे हैं। सुनो, वहां फोरकास्टिंग होता था ना, यहाँ भी हो रहा है। इट इज केपेबल ऑफ फोरकास्टिंग, बोलो क्या? केपेबल ऑफ फोरकास्टिंग। और तुम देखते थे वहां हर एक एक्सपेरिमेंट का एक मेथड होता था अपना ही, और एपरेटस होता था। कभी सुना है वर्ड एपरेटस? एम्स, एड्स, एपरेटस प्रिकॉशन, ये सब नहीं लिखते थे? फाइल तो बनाए हो गए यार। एपरेटस मतलब क्या होता था? जिसमें एक्सपेरिमेंट कर रहा है, बीकर, फनेल, टेस्ट ट्यूब होल्डर, टेस्ट ट्यूब होल्डर। अरे सब सुना ही नहीं है क्या यार? ये लोग दूसरा गोला से आया है, इस गोला का नहीं है ये लोग। मेथोडोलॉजिकल एपरेटस, ठीक है? क्या है बताओ? मेथोडोलॉजिकल एपरेटस। अब सुनो, मेरे को ऐसे मत देखो, वो तो तुम थैंक यू बोलो कि हम तुमको इतना इंटरेस्टिंग वे में पढ़ा रहे हैं। ये सब टॉपिक आपके बुक में दिया हुआ है कि इसको साइंस क्यों बोला गया? नंबर वन, सिस्टमेटाइज बॉडी ऑफ नॉलेज एस्टैब्लिशिंग कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। नंबर टू, केपेबल ऑफ फोरकास्टिंग। नंबर थ्री, इट हैज इट्स ओन मेथोडोलॉजिकल, जैसे अलग अलग एक्सपेरिमेंट का खुद का मेथड होता है, खुद का एपरेटस होता है ना, तो वही दिया हुआ है। वापस से बोले, इसको साइंस क्यों बोला गया? नंबर वन, इट इज अ सिस्टमेटाइज बॉडी ऑफ नॉलेज एस्टैब्लिशिंग कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, केपेबल ऑफ फोरकास्टिंग एंड ऑल्सो केपेबल ऑफ मेजरमेंट। मेजरमेंट वगैरह करते थे ना, कौन से लैब में मेजरमेंट करते थे जाकर? फिजिक्स लैब में। क्या मेजर करते थे? बॉल वगैरह घूम रहा है उसका डायमीटर, समझ ही नहीं आता होगा। अरे बॉल होता था ना, बॉल, हाँ। वर्नियर कैलिपर सुना है कभी? वर्नियर कैलिपर, पेंडुलम का टू एंड फ्रो मूवमेंट्स। बोलो छी, कितना गंदा टॉपिक्स है सब। तो वहां मेजरमेंट वगैरह करता था क्या? अरे नहीं करता था तो क्या देखते तो हो गए? वो तुम लोगों को छूने ही नहीं देता होगा, भगा देता होगा, तोड़ फोड़ के चल जाएगा यहाँ, ठीक है? हो गया, अभी ये चार पॉइंट लर्न करो जल्दी से। बोलो, इकोनॉमिक्स को साइंस क्यों बोला गया? नंबर वन, सिस्टमाइज बॉडी ऑफ नॉलेज एस्टैब्लिशिंग कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। नंबर टू, केपेबल ऑफ मेजरमेंट, केपेबल ऑफ फोरकास्टिंग एंड नंबर फोर, हैज इट्स ओन मेथोडोलॉजिकल एपरेटस। इसलिए इसको क्या बोला गया? साइंस। बट लेट मी रिमाइंड यू, प्योर साइंस बोला गया कि सोशल साइंस? क्यों सोशल साइंस बोला गया बोलो? वेरी गुड, बिकॉज इट डील्स विद क्या? और जिसको प्रेडिक्ट करना बहुत डिफिकल्ट, नहीं इम्पॉसिबल नहीं है यार, हम प्रेडिक्ट कर लेंगे। तुम क्या फील कर रहे हो अभी? आई कैन प्रेडिक्ट व्हाट यू फीलिंग राइट नाउ, ठीक है? इट्स नॉट इम्पॉसिबल बट इट्स डिफिकल्ट टू प्रेडिक्ट एंड अंडरस्टैंड द डाइवर्स नेचर ऑफ द डाइवर्स एम्प्लॉइज इन द ऑर्गेनाइजेशन। आर वी थ्रू विद दिस? इकोनॉमिक्स को आर्ट क्यों बोला गया? आर्ट मतलब क्या होता है? आर्ट, आर्ट किया कभी? कलाकारी, ड्रॉइंग वगैरह बना दिया, यहाँ पे आर्ट हुआ क्या? किसका फोटो बनाओगे बताओ, मार्शल का कि पिगाऊ का? नहीं, आर्ट का मतलब वो नहीं है बाबा। आर्ट का मतलब होता है एप्लीकेशन ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज इनटू प्रैक्टिस। जैसे अभी तुम क्या कर रहे हो? तुम सीख रहे हो मेरे से, थ्योरेटिकल नॉलेज ग्रैब कर रहे हो। कल को जब आप आर्टिकलशिप करोगे या बिग फोर में जॉब करोगे तब अप्लाई करोगे ना ये नॉलेज को, उसको बोलते हैं आर्ट। उसको क्या बोलते हैं? आर्ट। कौन कितना क्रिएटिविटी से अपना नॉलेज को प्रैक्टिस में अप्लाई कर रहा है, दैट इज कॉल्ड एज आर्ट। तो इकोनॉमिक्स को भी अप्लाई करना होता है फॉर डिसीजन मेकिंग पर्पस, सो देयरफॉर इट इज कॉल्ड एज आर्ट। क्या बोलते हैं इसको? आर्ट। और ये बात किसने बोला? जेएम कीन्स। किसने बोला? जेएम कीन्स। टोटल अभी तक तुमको पता नहीं चला 9 इकोनॉमिक्स तुमने याद कर लिया है। पिछला क्लास आर्ट किया जोएल डीन को लेकर, और एक नाम आज क्या पढ़ा? J.M. Keynes। कीनिया नहीं, कीन्स, जेएम कीन्स, याद रहेगा? जेएम कीन्स, हो गया याद? आर वी थ्रू विद दिस? सो दिस कंप्लीट्स योर टॉपिक ऑफ इकोनॉमिक साइंस है कि आर्ट? बोलो मेरे को आंसर, इकोनॉमिक साइंस है कि आर्ट है? अरे कोई भी नहीं, बोलो दोनों है क्या? कोई भी नहीं, फिर से बोलो, मूड खराब कर दिया मेरा। इकोनॉमिक साइंस है कि आर्ट है? हाँ, दोनों है क्या? ठीक है। इज इट अ प्योर साइंस? इट इज अ सोशल साइंस बिकॉज इट डील्स विद कॉम्प्लेक्स ह्यूमन बिहेवियर विच इज डिफिकल्ट टू प्रेडिक्ट। इकोनॉमिक्स को साइंस बोला गया बिकॉज ऑफ फोर रीजन। नंबर वन, सिस्टमाइज बॉडी ऑफ नॉलेज एस्टैब्लिशिंग कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। नंबर टू, केपेबल ऑफ मेजरमेंट, केपेबल ऑफ फोरकास्टिंग। नंबर फोर, ओन मेथोडोलॉजिकल एपरेटस।
इसको आर्ट्स भी बोला गया है क्या? कौन बोला कि आर्ट्स है? जे एम कीन्स। और आर्ट का मतलब क्या होता है बोलो तो? वेरी गुड, इट मीन्स एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज इनटू क्या? इनटू प्रैक्टिस, दैट इज कॉल्ड एज आर्ट। और इकोनॉमिक्स क्या है? दोनों। कोई दिक्कत यहां तक? तो अभी तक हमने दो चीज सीखा, टू ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स सीखा, फिर सीखा साइंस है कि आर्ट। अब तीसरा चीज सिखा दे रहे, साइंस है, ये तो समझ में आ गया। अब मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या ये पॉजिटिव साइंस है, क्या ये नॉर्मेटिव साइंस है? अब हम लोग डिस्कस कर रहे हैं विच काइंड ऑफ साइंस इट इज, विच काइंड ऑफ साइंस इट इज। इट मतलब कौन? इकोनॉमिक्स। मैंने आपसे दो क्वेश्चन पूछा, क्या ये पॉजिटिव है, क्या ये पॉजिटिव साइंस है, क्या ये नॉर्मेटिव साइंस है, क्या ये पॉजिटिव है, क्या ये नॉर्मेटिव है, क्या ये पॉजिटिव साइंस है, क्या ये नॉर्मेटिव साइंस है? मैम क्या ही बोले, अलग अलग इकोनॉमिस्ट अपना अलग अलग व्यू पॉइंट देकर गए हैं, कोई बोलता है पॉजिटिव, कोई बोलता है नॉर्मेटिव। हम लोग को पढ़ना पड़ेगा दोनों, ठीक है? पॉजिटिव साइंस वॉज गिवन बाई रॉबिन, पॉजिटिव साइंस वॉज गिवन बाई रॉबिन। मार्शल एंड पिगाउ हैव प्रोपोगेटेड विद साइंस नॉर्मेटिव। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आता है, कौन सा साइंस किसने दिया? बोलो मेरे संग, पॉजिटिव साइंस किसने दिया? पॉजिटिव साइंस वॉज गिवन बाई रॉबिन्स, और नॉर्मेटिव साइंस वॉज गिवन बाई मार्शल एंड पिगाउ, ठीक है? अब हम लोग सीखेंगे पॉजिटिव साइंस क्या होता है। पॉजिटिव साइंस से इज वॉट इकोनॉमी इज, क्या बोलता है? वॉट इकोनॉमी इज, तुम कैसे हो, ये कौन बताता है? पॉजिटिव साइंस। वेयर इज नॉर्मेटिव साइंस स्पीक्स अबाउट वॉट इकोनॉमी इज एंड वॉट शुड बी द थिंग्स, वॉट इट शुड ओट टू बी, तुम कैसे हो और तुमको कैसा होना चाहिए, ये कौन बताता है? नॉर्मेटिव। तुम सुनो, नॉर्मेटिव का नॉर्म देखो, नॉर्म मतलब क्या होता है? एन ओ आर एम, नॉर्म मतलब क्या होता है? रूल्स। तो क्या रूल्स प्रेस्क्राइब करता है क्या? हाँ, बट पॉजिटिव साइंस कोई रूल्स वगैरह प्रेस्क्राइब नहीं करता, खाली कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन बताता है, ठीक है? अब ये जो तुम कर रहे हो ये वैलिड है कि नहीं, ये लॉजिकल है कि इलॉजिकल है, ये सब पॉजिटिव साइंस नहीं बोलता। लेकिन कौन बोलता है? हु टॉक्स अबाउट द एथिक्स ऑफ द डिसीजन? नॉर्मेटिव साइंस। इट पासेस वैल्यू जजमेंट। नॉर्मेटिव साइंस क्या पास करता है? वैल्यू जजमेंट। फॉर एग्जाम्पल, तुम ना बहुत ही बेकार लड़का है, कुछ भी बोलो, अरे एग्जाम्पल है, ठीक है, सीरियस हो गया, इसको बोलते पॉजिटिव साइंस। ये क्या है? पॉजिटिव साइंस। तुम बहुत ही बेकार लड़का है, लेकिन तुम अगर मेरे छत्र छाया के अंडर आ गया है और मेहनत करेगा, जिसे हम पढ़ा रहे पढ़ेगा, तुम्हारा रैंक आ सकता है। तो ये कौन सा साइंस हो गया? नॉर्मेटिव। जहाँ पे तुमको सोल्यूशन बताया जा रहा है प्रॉब्लम का, वो कौन सा साइंस हो गया? नॉर्मेटिव। जहाँ खाली प्रॉब्लम के बारे में बात किया जा रहा है, वो क्या हो गया? पॉजिटिव। सुनना और बताना, स्मोकिंग इज इंजूरियस टू हेल्थ एंड लीड्स टू कैंसर, पॉजिटिव। तुम क्या कैंसर का इलाज कर दिया क्या, जो नॉर्मेटिव चिल्ला रहा है? ये तो खाली प्रॉब्लम ही बताया, समस्या बताया, हल करवाओ इसको। तो क्या करें? इको फ्रेंडली स्मोकिंग बनाए, क्या करें बताओ? तो पॉजिटिव साइंस क्या हो गया? अभी मैंने बोला पॉजिटिव साइंस किसके बारे में बात करता है? कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन। स्मोकिंग से कैंसर हो रहा है, तो स्मोकिंग कॉज, इफेक्ट कैंसर, तो ये क्या हो गया? पॉजिटिव ना। स्मोकिंग कॉजेस कैंसर, इंजूरियस टू द हेल्थ, एंड देयरफॉर गवर्नमेंट शुड पुट अ बैन ऑन द सिगरेट मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया। सिगरेट मैन्युफैक्चर के ऊपर बैन कर देना चाहिए। क्या हो गया? नॉर्मेटिव। क्योंकि यहाँ क्या मिला? सोल्यूशन। बट सरकार कभी ऐसा करेगा क्या? क्योंकि सबसे ज्यादा टैक्स, सबसे ज्यादा रेवेन्यू जीएसटी कहाँ से आता है? यहीं से। एक्साइज ड्यूटी भी ज्यादा, जीएसटी भी ज्यादा, एल्कोहल, सिगरेट, ड्रग्स, नार्कोटिक्स सब में ज्यादा। मजाक नहीं कर रहे हैं। हाँ, तुमको कैसे पता? ठीक है, हाँ करेक्ट, हाँ ठीक है। तो इसको क्या बोलते बताओ? नॉर्मेटिव। क्या बोलते हैं इसको? नॉर्मेटिव। अब पता है एग्जाम में क्वेश्चन आता है, दे विल गिव यू फोर स्टेटमेंट, स्टॉप स्टॉप स्टॉप, दे विल गिव यू फोर स्टेटमेंट एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई, बताइए क्या ये पॉजिटिव है, क्या ये नॉर्मेटिव है, बताइए मेहरबान करता था, ये पॉजिटिव है कि नॉर्मेटिव? चलो बताओ, बोल रहे हैं। नंबर वन, रामा सेड टू श्यामा, देर आर टू फार्मर, रामा एंड श्यामा। रामा सेड टू श्यामा, दिस ईयर क्रॉप हार्वेस्ट आर वेरी पुअर। नंबर टू, रामा सेड टू श्यामा, दिस ईयर क्रॉप ईल्ड्स आर गोइंग टू बी वेरी पुअर। नंबर सी, रामा सेड टू श्यामा, दिस ईयर रेनफॉल इज ऑल्सो वेरी पुअर। नंबर डी, श्यामा सेड टू रामा, वी शुड नॉट वरी फॉर द फॉलोइंग क्रॉप्स बिकॉज गवर्नमेंट ओट टू गारंटी फॉर इट। पहला
पहला तीन में खाली रोना रोया जा रहा है, ऐसा हो गया वैसा हो गया, तो क्या करे, हो गया तो पॉजिटिव है, समझ में आ रहा है? लेकिन सोल्यूशन कॉन्क्रीट जजमेंट तुमको कहाँ मिला? फोर, सो दैट बिकम्स योर नॉर्मेट। तुम जहां पे सिर्फ कॉज इफेक्ट रिलेशन देखोगे ना, वो क्या होता है? पॉजिटिव। और जहां तुमको जजमेंट दिखाई दे रहा है कैसे क्या होगा, उसका आंसर क्या हो गया? नॉर्मेटिव। आई बी थ्रू विद दिस। वापस से मेरे को बताओ, इकोनॉमिक साइंस है ये तो क्लियर है, अब हमने डिस्कस किया पॉजिटिव है कि नॉर्मेटिव। आप बोलोगे अलग अलग इकोनॉमिस्ट का अलग अलग व्यू पॉइंट। पॉजिटिव साइंस वॉज प्रोपोगेटेड बाई रॉबिन, नॉर्मेटिव वॉज प्रोपोगेटेड बाई मार्शल एंड पिगाव। पॉजिटिव साइंस में क्या बोला? वॉट? इकोनॉमिक्स। नॉर्मेटिव में क्या बोला? वॉट? इकोनॉमी इज। दोनों बोलता है, यानी आपको समझ में आ रहा है? नॉर्मेटिव इज अ ब्रॉडर टर्म, इट ऑल्सो इंक्लूड्स क्या? पॉजिटिव, वॉट इकोनॉमी इज एंड वॉट इट ओट टू बी। वॉट इट ओट टू बी, वॉट इट ओट टू बी का मतलब वॉट शुड बी द थिंग्स ना, कोई डाउट है यहां तक? फिर पॉजिटिव में बताओ ये खाली क्या एनालाइज करता है? इट एनालाइजेस कॉज एंड, लेकिन वैल्यू जजमेंट कौन पास करता है? नॉर्म का मतलब ही क्या हुआ? रूल्स। सो इट पासेस क्या? नॉर्म्स, या फिर क्या बोलो? वैल्यू जजमेंट। एथिक्स ऑफ द डिसीजन से कौन कंसर्न्ड है? नॉर्मेटिव ना। जैसे बोला स्मोकिंग कैंसर है, एथिकल अनएथिकल, ये सब कुछ पॉजिटिव साइंस बोला क्या? लेकिन नॉर्मेटिव में बोला ना गवर्नमेंट इसको बैन कर देगा, तो एथिक्स ऑफ द डिसीजन से कौन कंसर्न्ड है? नॉर्मेटिव। ठीक है, तो इसमें क्या लिखेंगे बताओ? नॉर्मेटिव के अंदर इट इज कंसर्न्ड विथ क्या? इट इज कंसर्न्ड विथ द एथिक्स, एथिक्स ऑफ क्या? डिसीजन मेकिंग ना। लेकिन क्या पॉजिटिव एथिक्स से कंसर्न्ड है क्या? नॉट कंसर्न्ड विथ एथिक्स। और यहां पे क्या जजमेंट वगैरह पास करता है क्या? डू नॉट पासेस एनी बुलावी थ्रू विद दिस ऑर नॉट। अब आप मुझे बताओ, आपको क्या लगता है कौन सा साइंस ज्यादा सुपीरियर है? वेरी गुड। क्या नॉर्मेटिव इंक्लूड्स पॉजिटिव? उसमें तो दोनों बता रहे हैं। बट एक चीज देखा आपने, डेफिनेशन वाइज सुपीरियर कौन था? डेफिनेशन जब डिस्कस कर रहे थे लास्ट क्लास, सुपीरियर कौन था? रॉबिन। मार्शल पिगाव को क्रिटिसाइज करके रॉबिन आया था फिफ्थ में, याद करो, याद है? बट यहां पे देखो उल्टा हो गया। देखो पॉजिटिव साइंस कौन बोल रहा है? रॉबिन। और नॉर्मेटिव कौन बोल रहा है? मार्शल और पिगाव। याद करने का तरीका बताएं, याद रहेगा आपको अब? श्योर, क्लियर है यहां तक? तो अभी हम लोगों ने पूरा पोस्टमार्टम एनालिसिस कर लिया, इकोनॉमिक साइंस है कि आर्ट है, दो ब्रांचेस क्या है, ब्रांचेस के अंदर क्या होता है, अब एग्जाम में पता है क्या क्या क्वेश्चन आता है। सुनना ध्यान से, आइडेंटिफाई करो ये माइक्रो है कि मैक्रो। लॉकआउट एट टेल्को, ये सब क्वेश्चन आता है एग्जाम में, नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करवाऊंगी पूरा एमसीक्यू। लॉकआउट एट टेल्को बताओ, माइक्रो की मैक्रो? वेरी गुड, माइक्रो। टेल्को मतलब क्या हो गया? इंडिविजुअल ना, फर्म हो गया ना। हाँ, वेरी गुड। तो इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग का प्रॉब्लम क्या हो गया? माइक्रो। कोई दिक्कत? सुनना, इन्फ्लेशन प्रॉब्लम इन इंडिया क्या हो गया? माइक्रो। शॉर्टेज ऑफ रॉ मटेरियल, अरे पूरा लिखने तो दो। शॉर्टेज ऑफ रॉ मटेरियल नियर टाटा स्टील, टाटा स्टील बोलो अब क्या हो गया? टाटा स्टील इंडिविजुअल हो गया ना, तो क्या हो गया? शॉर्टेज ऑफ लेबर, कुछ नहीं बोल रहे हम, खाली लेबर लिखे तो मैक्रो, तब मैक्रो पूरे हिंदुस्तान का प्रॉब्लम है। कुछ नहीं लिख रहे तो क्या हो गया? पूरे हिंदुस्तान का। कोई दिक्कत है यहां तक? कर लोगे मैनेज? कैसे आइडेंटिफाई करना है? इंडिविजुअल का पॉइंट ऑफ व्यू बोल रहा है तो माइक्रो, जहां तुमको कंट्री का दिखाई दे रहा है क्या हो गया? मैक्रो। कोई दिक्कत है यहां तक? श्योर, चलो यहां तक लिख लो वेरी क्विकली। जिन लोग का लास्ट क्लास बाई चांस छूटा है तो यू कैन लीव टू पेजेस टू कंप्लीट द प्रीवियस लेक्चर एंड देन स्टार्ट फ्रॉम द थर्ड पेज। और अगर कोई सच बता रहे हैं ऑनेस्ट बच्चा होगा तो करके आया होगा क्लास, यूट्यूब में तो वैसे भी अवेलेबल था, ठीक है, और ऐप में भी अपडेट हो गया होगा। आई थिंक यू मस्ट हैव गॉट द क्लासेस ऑन द ऐप, एमईपीएल ऐप में आ रहे हैं ना क्लासेस। चलो कॉपी करो इसको।
सब कुछ लिखना है, हाँ कुछ छोड़ना नहीं। यहां तक हो जाए तो बताना। और ग्रीक वर्ड लिखा है वहां पे एरो देकर, स्मॉल और उधर लार्ज। डन, डू इट। पॉइंट नंबर वन तो हो गया होगा आई थिंक। ए डोंट टॉक। डीडी मतलब डिमांड, एसएस मतलब सप्लाई। अभी पढ़ा नहीं है ना मेरे संग डिमांड सप्लाई, आदत हो जाएगा जब डिमांड सप्लाई पढ़ेंगे। डीडी दिव्या दीदी मत बना देना डीडी को। लाइफ फ्रॉम होम वाले बच्चे समझ में आ रहा है? मान्या, आफ्ताब, बिंदु, कनिष्का, खुशी, नीरज, एवरीथिंग क्रिस्टल क्लियर? वेरी गुड। कहां तक पहुंचे हो? एग्जाम्पल तक लिख लिया? पॉइंट नंबर टू सबका हो गया ना? वेरी गुड। एग्जाम्पल हो गया क्या सारा?
ये अलग से हेडिंग है हाँ, इकोनॉमिक्स इज अ मिक्सचर ऑफ साइंस एंड आर्ट, वो ऊपर में ब्रांच था ना वो खत्म। अब साइंस का रीजन है सब। फिर यहाँ गैप देके लिखना आर्ट। हाँ साइंस में पॉइंट नंबर वन और आर्ट में पॉइंट नंबर टू। कहाँ तक लिखे हो? साइंस का हो गया क्या चारों पॉइंट? जेम किन्स तक हो गया। अब नेक्स्ट, ये नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया ना, दो टाइप का साइंस, एक पॉजिटिव और एक नॉर्मेटिव। पॉजिटिव है ये किसने बोला? रॉबिन। डन।
ऊपर का हो गया तो दो दो पॉइंट। ऊपर का हो गया था ना, चैनल सारे सब्सक्राइब कर दिए हो ना, अलग अलग चैनल में सेशंस होता है, सो मेक श्योर यू सब्सक्राइब ऑल द यूट्यूब चैनल। वंस यू कैन चेक आउट द डिस्क्रिप्शन बॉक्स फॉर द लिंक, वहां सारे लिंक्स है, ज्वाइन कर लेना, एज वेल एज द टेलीग्राम चैनल। दिव्या अग्रवाल मैम बोलकर भी एक यूट्यूब चैनल है, उसको भी सब्सक्राइब कर लेना। अरे बाबा वो टेलीग्राम है, AR3 वाला। यूट्यूब में भी नाम AR3 कर दे क्या, तब करेगा क्या, ज्वाइन कर देंगे। चलो इज इट डन टिल हियर, चलो अभी एग्जाम्पल लिख लो तो दोनों का। हाँ ठीक है लिखो ना, लास्ट पॉइंट तो विजिबल है ना, हाँ सो राइट डाउन। सिर्फ अगर स्मोकिंग इज इंजूरियस टू हेल्थ है, ये कौन सा साइंस हो गया, पॉजिटिव, वेरी गुड। और नॉर्मेटिव में क्या आएगा लिखोगे, एंड देखो गवर्नमेंट शुड पुट अ बैन ऑन द जिन लोग का हो गया एक बार यहां तक रिवाइज कर लो जल्दी से। ये चैप्टर में मैं सच बता रही हूँ कुछ भी ऐसा समझने का नहीं है, बट इफ यू आर अटेंटिव इन द क्लास आपको क्लास में सब कुछ याद हो जाएगा। नहीं तो ये बच्चे ये चैप्टर बोलते हैं कौन पढ़ेगा, छोड़ो ना इसको, छोड़ के जाते हैं, बट एग्जाम में फिर क्वेश्चन आएगा तब रोओगे। हो गया तो यहां तक जिन लोगों का हो गया एक बार रिवाइज करो अपने आप, पेज पलट लो जल्दी से, दो मिनट का टाइम दे रहे हैं, फिर नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, देन वी विल स्टार्ट विद अ न्यू टॉपिक। आर्ट का डेफिनेशन वॉज गिवन बाई J.M. Keynes, इट मीन्स एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज इन टू प्रैक्टिस। ओके रिवाइज करो, उसके बाद कॉपी किताब बंद कर देना। लिख लियो क्या वहां तक, चलो क्लोज योर कॉपी एवरीवन। अब हम लोग डिस्कस करेंगे, इससे भी क्वेश्चन आता है, व्हाट आर द 4 सेंट्रल इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, हमारे कंट्री का क्या 4 इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। सबसे पहला व्हाट टू प्रोड्यूस, जवाब तो तूने देने दो, सोल्यूशन हम एक प्रॉब्लम बताए, तुम लोग 2-3 और प्रॉब्लम बता दिया, पहले उस प्रॉब्लम को तो सॉल्व करो। व्हाट टू प्रोड्यूस, क्या बनाए, खाना में नहीं पूछ रहे क्या बनाना है घर पे तुम्हारे, व्हाट टू प्रोड्यूस, क्या बनाए, नेसेसिटी बनाए कि लग्जरी बनाए,
तुमको पता है दो टाइप का गुड्स होता है, एक होता है नेसेसिटी गुड्स, एक होता है लग्जरी गुड्स। तुम अपने हिसाब से बोल रहे हो नेसेसिटी बनाइए अपना औकात देखकर, बट जो रईस लोग हैं उन लोग तो चाहेगा लग्जरी बनाए। सो इट डिपेंड्स अपॉन द कंट्री इन विच यू आर लिविंग, इट वेरीज फ्रॉम कंट्री टू कंट्री। अगर आपका कंट्री में कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है, कौन सी इकोनॉमी, लाइक यूएसए यूके, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी प्रिवेल्स देयर। तुमको पता है वहां पे सभी कोई आईफोन यूज करता है, आईफोन आपके लिए लग्जरी है, उनके लिए नेसेसिटी है, एग्रीड और नॉट? आईफोन आपके लिए लग्जरी है कि नेसेसिटी है? अभी लग्जरी है क्या? ठीक है नहीं, मेरा लेकिन नेसेसिटी है ये, हम सच बता रहे हैं, नॉट फॉर द पर्पज ऑफ फ्लॉन्टिंग। मेरा जितना भी जो होता है आप देखते हो इतना सारा वीडियोस वगैरह जाता है, इसी से तो करते हैं ना, इसका कैमरा वगैरह बहुत अच्छा है ना, ठीक है, हम मार्केटिंग वगैरह नहीं कर रहे हैं इसका, मेरे को कोई कमीशन नहीं मिल रहा है, ठीक है, बट सही में इसका सॉफ्टवेयर वगैरह बहुत अच्छा है। मैं खुद पहले सैमसंग यूज़ करती थी, बट आफ्टरवर्ड्स आई स्टार्टेड यूजिंग आईफोन। तो आपको समझ में आ रहा है सबसे पहला प्रॉब्लम क्या है, क्या बनाए, लग्जरी गुड्स की नेसेसिटी। तो अगर आपके कंट्री में कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है आप लग्जरी गुड्स बनाइए, लेकिन अगर आपका कंट्री सोशलिस्टिक इकोनॉमी रखता है जहाँ पे इक्विटेबल कंट्रीब्यूशन होता है, गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है, तो वहाँ तो जाहिर सा बात है आप क्या बनाओगे, नेसेसिटी। बट टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं सच बता रही हूँ, अभी कोई भी कंट्री में सोशलिस्टिक इकोनॉमी एग्जिस्ट ही नहीं करता प्रैक्टिकली। पहले जमाने में होता था जब राजा महाराजा हुआ करते थे, बट अभी कहीं पे भी तुमको लगता है राजा वगैरह एग्जिस्ट करता है? हर जगह डेमोक्रेसी हो गया है, यस और नो? मैम इंडिया, इंडिया में तो हम लोग रिच नहीं है, इंडिया इज अ मिक्स्ड इकोनॉमी, यहाँ सोशलिस्टिक प्लस कैपिटलिस्टिक दोनों मिक्स करके होता है। सोशलिस्टिक आजकल होता ही नहीं है, खाली गवर्नमेंट का ही चले कोरिया को छोड़कर, सनमर ऐसा पॉसिबल नहीं, चाइना कोरिया छोड़ दो, बाकी तुम देखोगे नहीं है। तभी सोशलिस्टिक इकोनॉमी में एग्जाम्पल में थ्योरिटिकल पर्पज के लिए आप चाइना बोल सकते हो अगर एग्जाम में दिया, लेकिन अगर एग्जाम में ये ऑप्शन है कि सोशलिस्टिक इकोनॉमी डज नॉट एग्जिस्ट इन टुडेज एरा, तो आपको क्या टिक करके आना चाहिए, डज नॉट एग्जिस्ट, क्लियर है? आपके सिलेबस में ये भी है, कैपिटलिस्टिक क्या होता है, सोशलिस्टिक क्या होता है, मिक्स्ड क्या होता है, बचपन के दिन आपको याद आएंगे, क्लास 10 में आपने पढ़ा होगा, ये भी इस चैप्टर में, हाँ 11 में पढ़ा होगा, ये भी इस चैप्टर में, मैं कराऊंगी नेक्स्ट क्लास। तो पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया, क्या बनाए डिपेंड करता है कौन सा इकोनॉमी है, अगर कैपिटलिस्टिक है तो क्या बनाओगे, लग्जरी, सोशलिस्टिक है तो क्या बनाओगे, बेसिक नेसेसिटी। तो व्हाट टू प्रोड्यूस सॉल्व, अब बोलो सेकंड प्रॉब्लम क्या है, हाउ टू प्रोड्यूस, कैसे बनाए खाना, नहीं कैसे बनाए गुड्स, इट विल डिपेंड अपॉन आपके कंट्री में क्या सरप्लस है। आर यू अ कैपिटल इंटेंसिव कंट्री और यू आर अ लेबर सरप्लस कंट्री, इंडिया इज एन एग्जांपल ऑफ लेबर सरप्लस, यहाँ लेबर इन अबंडेंस है, कैपिटल का डर्थ है, यहाँ कैपिटल का स्कार्सिटी है बट लेबर तो बहुत सारा है, तो ऐसा गुड्स बनाओ जिसमें लेबर ज्यादा लगेगा और कैपिटल कम लगेगा। गो टू यूके यूएसए, लेबर कम है कैपिटल ज्यादा है, तो वहां क्या यूज करेगा, कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी। इन यूएसए कैन आई से यू आर गोइंग टू यूज कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी और ऑब्लिक कैपिटल और ऑब्लिक लेबर सेविंग टेक्नोलॉजी? नहीं, तुमने सुना नहीं, दोनों का मतलब एक ही है, एग्जाम में ऐसे ही आपको कंफ्यूज करता है, इंग्लिश के संग खेल रहे हैं इन लोग, और मैंने भी खेला अभी। मैंने बोला यूएसए में क्या यूज करना है, कैपिटल इंटेंसिव या फिर लेबर सेविंग टेक्नोलॉजी, दे बोथ आर सेम। लेबर बचाने वाला टेक्नोलॉजी मतलब क्या हो, कैपिटल इंटेंसिव। इंडिया में क्या यूज करेगा, लेबर इंटेंसिव या फिर कैपिटल सेविंग, डिफरेंस समझ में आ रहा है? इंडिया में क्या यूज करेगा, लेबर इंटेंसिव या फिर कैपिटल सेविंग, डेवलप्ड कंट्रीज में क्या यूज करेगा, कैपिटल इंटेंसिव या फिर लेबर सेविंग, कोई दिक्कत? तो सेकेंड प्रॉब्लम क्या था, सॉल्व हो गया। फॉर होम टू प्रोड्यूस, किसके लिए बनाए, रिच पीपल के लिए कि पुअर पीपल के लिए, अगेन विल डिपेंड अपॉन इकोनॉमी। कैपिटलिस्टिक है तो रिच लोगों के लिए बनाइए क्योंकि मैक्सिमम लोग वहां पे रिच है, अगर सोशलिस्टिक है तो मिडिल लोअर, तो वहां पे लोगों गरीब लोग के लिए बनाइए। तो अगर कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है प्रोड्यूस फॉर द रिच पीपल, सोशलिस्टिक इकोनॉमी है प्रोड्यूस फॉर द पुअर पीपल। थ्री सेंट्रल इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आर डन, नंबर वन व्हाट टू प्रोड्यूस, हाउ टू प्रोड्यूस, फॉर होम टू प्रोड्यूस, नंबर फोर व्हाट प्रोविजन शुड बी मेड फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ, वॉट प्रोविजन शुड बी मेड फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ। एग्जाम में क्वेश्चन ये भी आता है, नया सेंट्रल इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्या ऐड हुआ है, यही वाला, वेन टू प्रोड्यूस मत बोलना, क्या है, वॉट प्रोविजन शुड बी मेड फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ। अभी ऐसा क्या करे जिसे फ्यूचर का भी ग्रोथ बना रहे, यू नो द कॉन्सेप्ट ऑफ, वेरी गुड, सस्टेनेबल डेवलपमेंट फॉलो करिए, रिसोर्सेज को इस तरह से यूज करिए कि आपका नीड्स तो सेटिस्फाई होए बल्कि आने वाले जनरेशन का भी नीड्स अच्छे से सेटिस्फाई होए, एंड दैट इज कॉल्ड एज अ कॉन्सेप्ट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट। यूज द रिसोर्सेज इन सच अ वे दैट इट नॉट ओनली सेटिस्फाई योर नीड बट ऑल्सो डज नॉट एंडेंजर द नीड्स ऑफ द फ्यूचर जनरेशन।
Simple, done. Well, what are the four central economic problems? Number one, what to produce? Number two, how to produce? Number three, for whom to produce? Number four, what provision should be made for the economic growth? That's it. Likh lo, Sara. Done. कॉलम बनाओगे? हाँ, एक तरफ प्रॉब्लम लिखोगे और एक तरफ क्या लिखोगे बताओ? सॉल्यूशन. साथ साथ हो जाएगा. वॉट टू प्रोड्यूस हो गया सबका. TECH का मतलब टेक्नोलॉजी है. कहाँ पे? ये मेरा ना स्टाइल है ऐसे, देखो सेमी कोलोन है. बच्ची बोल रही है डब्लू क्यों लिखे? डब्लू लिखे ही नहीं है. थोड़ा सा कलाकारी दिखा देते हैं, कर्सिव राइटिंग हो जाता है, इग्नोर करो. हाँ, आर्टिस्ट. फर्स्ट पॉइंट डन. लिख रहा है क्या कोई फर्स्ट पॉइंट? चलो, हमको लगा कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछेगी. क्या क्वेश्चन पूछिए बताओ. बट अपना डाउट क्लियर कर लिया करो तुम लोग. हाँ, कुछ भी डाउट है, छोटा से छोटा, बड़ा से बड़ा, पूछ लो. ये मत सोचो मेरे इज्जत का धजिया उड़ जाएगा, लोग क्या सोचेंगे, मैम क्या सोचेगी मैंने ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया. पहला बात, तुम्हारा भी कोई इज्जत है ही नहीं, तोड़ेगा क्या? हाँ, जो फैक्ट एक्सेप्ट करो, अभी इज्जत बनाई क्या है. और दूसरा बात, बेशरम होकर पढ़ाई करना चाहिए. यहाँ पे जितना भी डाउट है पूछ कर जाओ, हम कभी इरिटेट नहीं होंगे, मेरा प्रॉमिस, ठीक है? बट आप पूछ कर जाओ, क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा दो ठो बात सुनाएंगे, सुन लेना क्या है, चिल. कुछ नहीं बोलेंगे, पूछ लेना, ठीक है?
पढ़ाई से रिलेटेड, मतलब पूछ लो कुछ भी पूछने आ जाएगा। सेकेंड पॉइंट डन, क्या आगे बढ़े? हो गया चार, सेंट्रल इकोनॉमिक प्रॉब्लम डन। अलाउ करोगे तो आज एक चीज और पढ़ाएंगे और फिर ये रिवाइज करेंगे लास्ट में, और ले लोगे, अब्सॉर्ब कर लोगे, एक चीज और पढ़ा देते हैं। yes, यहां तक पहले लिख लो जल्दी। बट अब जब भी नेक्स्ट क्लास होगा ना, पूरा अच्छे से यहां तक रिवाइज करके आना, बताओ क्यों, इंक्लूडिंग द फर्स्ट लेक्चर एमसीक्यूज करवाएंगे, 100 एमसीक्यूज यू आर गोइंग टू डिस्कस, ओके, वंस द चैप्टर गेट्स ओवर। जैसे जैसे चैप्टर खत्म होगा ना, हम लोग क्या करेंगे, जिस दिन चैप्टर खत्म हो उसी दिन उस चैप्टर का क्या कर लेंगे, एमसीक्यू, ठीक है, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए। और वो एमसीक्यू कहाँ से लिए गए हैं, पास्ट ईयर के पेपर से, जो पास्ट ईयर में आपके क्वेश्चंस आए हैं ना, और आपको पता है इंस्टीट्यूट घुमा फिरा के रिपीट करता है, तो वो सब क्वेश्चन कर लोगे तो पैटर्न भी पता चल जाएगा, कॉन्फिडेंस लेवल विल बी ऑल्सो हाई कि ये चैप्टर प्रिपेयर किया कि नहीं। अब मुंह उठाकर बस आ जाओगे पुराना सब भूल कर, तो फिर देखना मेरे से बुरा कोई नहीं होगा, मजा नहीं आएगा ना फिर, समझो सॉल्व करवाने में कुछ आंसर ही नहीं दे पाओगे, तो इसलिए रिवाइज करके आना। और ये चैप्टर थोड़ा थ्योरेटिकल है ना, भूलने वाला है, तो एक दो बार पढ़ लोगे, पेज पलट लोगे, पूरा एब्जॉर्ब हो जाएगा। लेकिन अगर आज नहीं पढ़ा तो सब क्या हो जाएगा, इवापोरेट, और तुम क्या बन जाओगे, गजनी। डन टिल हियर एवरीवन, चलो यस और नो एवरीवन, छोड़ दो, नहीं हुआ तो छोड़ दो, कितना ही कोशिश कर लो बनी, लाइफ में कुछ ना कुछ छूट ही जाता है। कुछ सुना सुना लग रहा है, हाँ मूवी भी देखती हैं आप, मतलब पढ़ाई के साथ साथ, वेरी गुड। ये जवानी है दीवानी मूवी देखा है, उसी में डायलॉग था,
नहीं देखा है तो देखो जाकर, गजब का मूवी है, बहुत पुराना है बट वन ऑफ माई फेवरेट, जितनी बार भी दिखा दो मजा आता है देखने में। अरे पढ़ाने दो अभी मेरे को, बकवास मत करो, इधर आओ। सुना, थ्री टाइप्स ऑफ इकोनॉमीज आर देयर, बताओ क्या है? थ्री टाइप्स ऑफ इकोनॉमीज, एक टाइप आज डिस्कस करेंगे। ओके एवरीवन, क्लोज योर कॉपी, क्लोज योर बुक, जस्ट चिल, कुछ लिखना नहीं है, खाली ध्यान दो इधर। सुनो ना, तीन टाइप का इकोनॉमी होता है, एक होता है कैपिटलिस्टिक, एक होता है सोशलिस्टिक, एक होता है मिक्स्ड, एंड इंडिया इज एन एग्जांपल ऑफ व्हिच इकोनॉमी? मिक्स्ड। बोलो तीन इकोनॉमी क्या होता है? कैपिटलिस्टिक। मैम क्या मजाक कर रहे हैं, ये सब क्वेश्चन आता है, हाँ इसलिए पढ़ा रहे हैं, हमको क्या शौक चढ़ा है ये सब पढ़ाने का, ठीक है? तो ये सब आता है क्या एग्जाम में? हाँ। बोलो तीन टाइप का इकोनॉमी क्या है? कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी, सोशलिस्टिक इकोनॉमी और, क्लियर है? सुनना, सबसे पहले हम लोग क्या डिस्कस करेंगे बताओ? कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी। कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी इज एन इकोनॉमी विच इन फ्रेंच इज ऑल्सो कॉल्ड एज लेजिस फेयरी इकोनॉमी। लेजिस फेयरी इकोनॉमी, बोलो मेरे साथ, लेजिस फेयरी इकोनॉमी। फ्रेंच में क्या बोलते हैं? लेजिस फेयरी इकोनॉमी। लेजिस फेयरी इकोनॉमी का मतलब नो इंटरवेंशन ऑफ द गवर्नमेंट, ठीक है? इंटरवेंशन मतलब इंटरफेरेंस, यानी कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी एक ऐसे इकोनॉमी है ना जहां पर बायर और सेलर को खुद का राइट्स दिया गया है, फ्रीडम ऑफ द कंज्यूमर है, फ्रीडम ऑफ द सेलर है। कंज्यूमर खुद डिसाइड करेगा उसको क्या खरीदना है, किससे खरीदना है, कितना क्वांटिटी में खरीदना है, सो दैट इज कॉल्ड एज कंज्यूमर सॉवरेनिटी। सिमिलरली सेलर, मुझे कुछ बेचना है, सो आई एम फ्रीली, आई एम अलाउड टू डिसाइड मुझे कितना सामान बेचना है, इसको बेचना है, कितने प्राइस पे बेचना है, वहां गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस नहीं है। तो फ्रीडम ऑफ सेलर है, फ्रीडम ऑफ बायर है, गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस नहीं है, इसलिए क्या बोला गया? लेजिस फेयरी इकोनॉमी। अगर फ्रीडम है, आपको क्या लगता है कॉम्पिटिशन होगा कि नहीं होगा? भयानक वाला होगा। या प्राइस कौन डिसाइड करेगा? गवर्नमेंट नहीं, गवर्नमेंट का तो इंटरफेरेंस है ही नहीं ना। प्राइस कौन डिसाइड करता है? मार्केट फोर्सेस। ये रहा मेरा डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग, ये रहा मेरा सप्लाई कर्व अपवर्ड। फ्री इंटरसेक्शन ऑफ डिमांड एंड सप्लाई कर्व डिटरमाइंस द इक्विलिब्रियम प्राइस। फ्री इंटरसेक्शन ऑफ डिमांड एंड सप्लाई कर्व डिटरमाइंस द इक्विलिब्रियम प्राइस। क्लियर है? कोई दिक्कत? कॉम्पिटिशन है कि नहीं है? है। तो तुम कुछ सोचो, यहाँ सर्विस मोटिव होगा कि नहीं होगा? सर्विस का मोटिव होगा क्या? तो इनइक्वालिटी भर भर के होगा कि नहीं होगा? सो इनइक्वालिटी इन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ। हो गया कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी, डन। बोलो क्या क्या बोला? नंबर वन, फ्रीडम ऑफ सेलर, फ्रीडम ऑफ बायर, और अच्छे से क्या बोलते हैं फ्रीडम ऑफ बायर को? कंज्यूमर सॉवरेनिटी। क्या बोलते हैं? कंज्यूमर। क्लियर है? हु डिसाइड्स द प्राइस हियर? मार्केट फोर्सेस, इंटरसेक्शन ऑफ डिमांड कर्व एंड सप्लाई कर्व, प्रॉफिट मोटिव है कि नहीं है, सर्विस मोटिव, इक्वालिटी की इनइक्वालिटी, गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस है कि नहीं है, फ्रीडम टू ओन प्रॉपर्टी, राइट टू ओन प्राइवेट प्रॉपर्टी, अपना खुद का प्रॉपर्टी ओन कर सकते हो क्या? हाँ, जैसे अब इंडिया में दोनों है ना, यहाँ पे तुम देखते हो कुछ कुछ सरकारी है और कुछ कुछ क्या है? प्राइवेटली ओन। जैसे आपका घर क्या है? प्राइवेट है। आप हॉस्पिटल का एग्जाम्पल ले लो, हॉस्पिटल प्राइवेट भी होता है और गवर्नमेंट भी होता है, स्कूल प्राइवेट भी होता है और गवर्नमेंट भी होता है, स्टेट ओन भी होता है और प्राइवेट भी होता है ना, तो इसलिए तो इंडिया को क्या बोला है? दोनों का मिक्सचर है। सोशलिस्टिक में सब कुछ कौन ओन करता है? सरकार, गवर्नमेंट, एवरीथिंग इज कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट इज द सेंट्रल कंट्रोलिंग अथॉरिटी देयर, ठीक है? हु इज द सेंट्रल कंट्रोलिंग अथॉरिटी देयर? गवर्नमेंट। कहां पे? सोशलिस्टिक। इसलिए सोशलिस्टिक इकोनॉमी को कंपाउंड, ये हर्ष कुमार आप क्या कर रहे हो बाबा, ये AI वगैरह क्या यूज कर रहे हो, बंद करो तुरंत, टेक्नोलॉजी का दुरुपयोग बोलते हैं इसको, तुमको मीटिंग से बाहर निकाल देंगे हम, ठीक है? ये सब मत करो, उल्टा पुल्टा बटन दबा रहे हो और कर रहे हो ये सब, स्टॉप इट, रिफ्रेन फ्रॉम डूइंग, लाइफ फ्रॉम होम स्टूडेंट, डोंट डू इट। चलो, आपको मीटिंग ज्वाइन करने का पावर है, मेरे को आपको मीटिंग से निकालने का पावर है, पता है कि नहीं? ये लाइफ फ्रॉम होम वाले बच्चे अपने आपको शहनशाह समझते हैं, फेस टू फेस वाले तो डरते हैं, सामने बैठी है मैम, तुम्हारे पास भी ना तुमको कंट्रोल करने का पावर है मेरे पास, समझ में आ रहा है? हाँ, तो दुरुपयोग मत करो ये सब चीज का, सॉरी मैम, ओके गलती से हो गया होगा आई थिंक, चलो कोई बात नहीं। और जीडी पीडी वाले बच्चे क्या कर रहे हो, लेट लुटा के मत पढ़ो, उठो खड़े हो जाओ, खड़े होकर पढ़ो। हाँ, अरे जीडी पीडी जब देखेंगे, ये बच्चा ढूंढ रहे जीडी पीडी बच्चे कहाँ हैं देखें, उन लोगों को क्लासेस जाएगा, उन लोग देखेगा ना मस्त में, ये तो लाइव फ्रॉम होम में तो फिर भी क्या है, ऑनलाइन उन लोग देख रहे हैं, जीडी पीडी तो क्या देखता है, रिकॉर्डेड देखता है ना, तो लोग मस्त वाला लेट लुटा के देखता है, तो नहीं लेट नहीं सकते, उठ के बैठो, ठीक है? उन लोग को डोज देना पड़ता है ना, क्लियर? चलो, क्या बोल रहे थे? सोशलिस्टिक इकोनॉमी क्या है? कमांड इकोनॉमी, क्योंकि किसके कंट्रोल में चलता है? गवर्नमेंट।
अब गवर्नमेंट का तुम सोचो राज है तो आप प्रॉफिट मोटिव होगा कि सर्विस मोटिव? सर्विस। फ्रीडम होगा बाहर सेलर का? नहीं। तो मैम इंडिया में तो है, तो इंडिया में तो दोनों है। तुमने सुना है राशन सिस्टम के बारे में? राशनिंग। तुम देखते हो राशन कार्ड में, जो लोग राशन कार्ड से सामान खरीदता है उसमें दुकान का नाम लिखा रहता है, कितना किलो खरीद सकते हो, भाव लिखा रहता है। तो कंट्रोल करे ना गवर्नमेंट। वहाँ गवर्नमेंट का दुकान से मिलता है ना तुमको चावल वगैरह, किराना का दुकान जो होता है। हाँ सुने हो राशनिंग सिस्टम, बट तुमको उसका सामान अच्छा नहीं लगता, तुम तो खरीदते हो प्राइवेट दुकान से, बट सबका राशन कार्ड होता है कि नहीं? तो तभी तो इंडिया मिक्स इकोनॉमी है, यहाँ दोनों चल रहा है। बट जो सोशलिस्टिक है ना वहाँ पे खाली क्या चलता है, गवर्नमेंट का राज। यानी एज अ कंज्यूमर तुम डिसाइड नहीं करेगा तुमको कौन सा दुकान से सामान खरीदना है, कौन डिसाइड करेगा? गवर्नमेंट। सोशलिस्टिक में एज अ सेलर तुम डिसाइड नहीं करेगा तुमको क्या बेचना है, तुम क्या बेचेगा वो कौन डिसाइड करेगा? गवर्नमेंट। प्रॉपर्टी खरीदना है? नहीं, जॉइंटली ओन्ड। तुम्हारा प्रॉपर्टी किसका प्रॉपर्टी? गवर्नमेंट का। वहाँ प्राइवेट ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी इज नॉट अलाउड। तो समझ में आ रहा है, सोशलिस्ट में भर भर के गवर्नमेंट क्या कर रहा है, टांग लड़ा रहा है, समझ में आ रहा है, इंटरफेयर कर रहा है। जो अच्छा है कि खराब है? खराब। तभी तो ये एग्जिस्ट प्रैक्टिकली करता ही नहीं है। पहले बोलते थे चाइना, क्यूबा, रशिया, बट हर जगह भी क्या आ गया, डेमोक्रेसी। अब ये सब एग्जिस्ट करता है क्या? नहीं, खाली कहाँ एग्जिस्ट करता है, थ्योरी में। नॉर्थ कोरिया ऐसे भी हमारे सामने कहाँ एग्जिस्ट करता है, समझ में आ रहा है? कुछ पता चलता है क्या उसके बारे में? पता चल गया तो तुम दूसरा दिन तुम्हारा अता पता लापता हो जाएगा, तुम गायब हो जाओगे। हाँ मजाक नहीं कर रहे हैं, इंटरनेट वगैरह सब बैन है, चैनल भी एक दो तो चलेगा, वो भी उन लोग कंट्रोल करता है। इतना फ्रीडम थोड़ी है तुम लोग को, जैसे तुम लोग को यहाँ है। गलती से भी कोई कितना भी पैसा दे वहां मत चल जाना, आओगे नहीं फिर। हाँ तुमको मजाक लग रहा है, बताओ इंडिया क्या चीज का एग्जाम्पल है? मिक्स इकोनॉमी। इंडिया क्या चीज का एग्जाम्पल है? मिक्स इकोनॉमी। बोला कि ये दोनों का जो गुड फीचर है ना उसको कंबाइन करके हम लोग क्या बना दिए हैं, मिक्स। डोंट यू थिंक यहाँ प्राइवेट सेक्टर है, पब्लिक सेक्टर है? हैव यू हर्ड अबाउट द कंबाइंड सेक्टर, जहाँ पे कुछ स्टेक किसका है, गवर्नमेंट का है, कुछ स्टेक किसका है, प्राइवेट। प्राइवेट सेक्टर टोटली ओन्ड बाई द प्राइवेट इंडिविजुअल। गवर्नमेंट सेक्टर का एक तो एग्जाम्पल दो, गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर का एग्जाम्पल दो, डिफेंस। और वो तो मोनोपोली हो गया ना गवर्नमेंट का, वो तो स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन हो गया, मोनोपोली है गवर्नमेंट का। अरे यार कंपनीज का नाम ना, भेल, गेल, सेल, ONGC, NTPC, सब तो PSU है। यू अंडरस्टैंडिंग दिस ऑर नॉट? क्लियर है, कोई दिक्कत है यहाँ तक? श्योर, चलो लिख लो ये सब, खत्म। तीनों ही पढ़ा दिए, तुम लोग इतना इंटेलिजेंट है, तीनों एब्जॉर्ब कर लिया, लिख लो। USA और UK एग्जाम्पल। कैसे लॉ नहीं है, कंट्री का अलग अलग लॉ है। हाँ वहां पे होगा, जैसे देखो इंडिया में क्या चलता है, GST, इनकम टैक्स एक्ट, कंपनीज एक्ट। तो तुमको क्या लगता है ये GST एक्ट क्या USA में भी चल रहा है? उनका अपना एक्ट होगा ना, क्लियर। IT एक्ट उनका अपना होगा ना। अब जैसे अगर आप दुबई का बात करोगे, UAE का, तुमको पता है इट्स अ टैक्स फ्री नेशन। ए स्टॉप, व्हाट इज रॉन्ग? UAE पता है तुमको क्या है, जैसे दुबई वगैरह जाओगे उसको टैक्स हेवन बोलते हैं, टैक्स हेवन कंट्रीज, टैक्स वगैरह नहीं है। अभी फिर भी 5% GST लग गया है, पहले तुमको पता है वहां पे टैक्स वगैरह नहीं होता था, इसलिए तो कितने सारे हिंदुस्तानी वहां जाके बस जाते हैं। जितना इनकम कमाओगे टैक्स देने का दरकार नहीं। और हिंदुस्तान में बताओ क्या करना है, 30% टैक्स लगेगा स्ट्रेट कंपनी खोलोगे तो, 18% GST लगेगा, 50% चला गया टैक्स में। हाँ मजाक थोड़ी कर रहे हैं। तो तुम लोग को जब यहाँ आते हुए दिखे ना तो जाते हुए भी देख लेना, समझे हम क्या बोल रहे हैं। अरे टैक्स लगता है, MEP इज अ कंपनी, टैक्स लगता है, DTI डायरेक्ट टैक्स, इनकम टैक्स और IDT यानी GST दोनों लगता है, ठीक है। तो कैलकुलेशन जब करो तो ये 50% लेस कर देना वहां से। चलो इधर, अभी मजाक कर रहे हैं, इधर आओ। क्या डिस्काउंट हमारी तरह, क्या सरकार तुम्हारा क्या बेनिवेलेंट है, क्या डिस्काउंट देगा हम लोग को टैक्स में डिस्काउंट? और हम तो बोलते हैं तुमको खुश होना चाहिए, अगर आप इंडिया में हाईएस्ट टैक्स स्लैब रेट के अंदर आते हो यू शुड बी मोर देन हैप्पी कि आपके पास इतना औकात है कि आपको इतना टैक्स देने का बेनिफिट मिल रहा है, समझ में आ रहा है। रोना छोड़ो यार, मुस्कुराओ अगर इतना ज्यादा टैक्स देना पड़ रहा है, खुश हो कि अरे हम इतने काबिल है कि हम इतना टैक्स पे कर रहे हैं, और हम तो तुमको ब्लेसिंग्स देते हैं कि तुम इंडिया के हाईएस्ट टैक्स पेयर के स्लैब के अंडर आओ, यू अंडरस्टैंडिंग। तो इसलिए रोना धोना मत, क्या टैक्स लग गया, अरे बाप रे, अरे तो क्या हुआ, कमा भी तो रहे हो तो दो ना। और तुमको शॉक लगेगा ये जानकर, इंडिया में 3-4% लोग सिर्फ टैक्स देते हैं, पॉपुलेशन ऑफ द कंट्री। ऐसा क्यों मैम? मैक्सिमम लोग तो बिलो द पॉवर्टी लाइन है, कुछ लोग
जिनका इनकम है एग्जेम्पशन लिमिट के अंडर है, मतलब बिलो द एग्जेम्पशन लिमिट दे फॉल, तो उनको टैक्स देने का दरकार ही नहीं है। समझ में आ रहे हैं हम क्या बोल रहे हैं? अब जैसे एग्रीकल्चरल इनकम वगैरह तो वैसे भी टैक्स से एग्जेम्प्ट है, तुम पढ़ोगे इंटर लेवल में जब जाओगे, और जो बचे कुछ लोग हैं उसमें आधा लोग क्या करते हैं तुमको पता ही है, ठीक है, टैक्स इवेजन, काला धंधा, ब्लैक मनी, तो सब मिला जुला के लिमिट इतना आ जाता है। चलो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी बोलो क्या होगा, हैं? प्राइवेट प्रॉपर्टी रख सकते हो क्या अपना? हाँ जी, राइट टू ओन प्राइवेट प्रॉपर्टी। प्राइस कैसे डिसाइड होता है बताओ तो? डीडी और एसएस का मतलब पूछोगे क्या? डिमांड एंड सप्लाई कर्व। चाहो तो बगल में एक छोटू सा डायग्राम बना लो, ये डिमांड, ये सप्लाई इंटरसेक्ट किया, सब पढ़ोगे आगे जब डिमांड सप्लाई चैप्टर पढ़ोगे ना, प्राइस मैकेनिज्म में सब डायग्राम करोगे, सो यू कैन ऑल्सो अवॉइड इट राइट नाउ। इनइक्वालिटी होता है ना डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ, यस और नो? यू आर नॉट राइटिंग, कहाँ बताओ, और ऊपर, ठीक है आराम से लिखो, चलो किसी का कुछ छूटा है लिख लो। ईमेल करो सूर्या, यहाँ पे लिख कर क्या होगा बाबू, जे आई जी एल का नोट्स नहीं मिल रहा है तो, ये अभी फाउंडेशन का क्लास चल रहा है, ईमेल करो। सी एस एग्जीक्यूटिव का एक बच्चा है यहाँ पे लिख रहा है, ईमेल करो भाई, मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, मिल जाएगा। एग्जाम्पल बताओ तो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी का, यूके यूएसए डेवलप्ड इकोनॉमी होता है, हाँ कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी कहाँ होता है? डेवलप्ड कंट्री। इंडिया क्या है? कंट्री कौन सा है? डेवलपिंग, वेरी गुड। अंडर डेवलप मत बना देना इंडिया को, मोदी जी पीटेंगे तुम लोगों को पकड़ के, पहले ही डेवलपिंग बोलते थे बट मोदी जी के आने के बाद तो तुमको पता है स्किल इंडिया, स्टैंड अप इंडिया, कितना सारा जो डिजिटल इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, भयानक वाला ग्रोथ हो गया इंडिया का, और ये स्टार्टअप कंपनी का तो पूछो ही मत, यही स्टार्टअप कंपनी तो क्या बन रहे मेरे को बताओ, यूनिकॉर्न कंपनी बन रहे आगे जाकर, और कुछ फ्लॉप हो जा रहे पेटीएम जैसे। पेटीएम करो, ऐसे ही आता है ना। इकोनॉमी का एक नाम बताया था मैंने आपको, वेरी गुड, लाइजेस नहीं लेजेस। फेरी नहीं, फेरी मतलब यहाँ फ्री है, हाँ फ्रीडम है ना, फ्रीडम किससे? फ्रीडम है, वेरी गुड, गवर्नमेंट से। लेजेस फेरी इकोनॉमी, एग्जाम में पूछे किस इकोनॉमी को लेजेस फेरी बोलते हैं, इसका मतलब क्या? दैट इज नॉन इंटरफेरेंस ऑफ द
एग्जाम्पल बताएंगे, डेवलप्ड कंट्रीज लाइक यूके, यूएसए एटसेट्रा। हो गया क्या? एवरीवन, इज इट डन गाइस? एवरीवन, सोशलिस्टिक लिखोगे आज? लिख लो, लिख लो, बस मिक्स नहीं लिखाएंगे, खाली सोशलिस्टिक। चार पॉइंट है, लिख लो। कौन देखता है यहां सारा काम? उसको क्या बोलते हैं? सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी। नो फ्रीडम ऑफ सेलर, नो फ्रीडम ऑफ कंज्यूमर। मोटिव कैसा है? पॉइंट्स अलग अलग है, दिख रहे हैं ना? बुलेट समझ पा रहे हो तो? और नॉन इंटरफेरेंस ऑफ गवर्नमेंट में यहां पे क्या लिखोगे? यहां तो सब कुछ गवर्नमेंट ही डिसाइड करता है ना? प्राइस भी कौन फिक्स करता है? गवर्नमेंट। और खुद सोचो, यहां इनइक्वालिटी होगा कि इक्वालिटी होगा? इक्वालिटी। ऊपर का छूटा है क्या? कुछ हो गया क्या यहां तक? इस इकोनॉमी का एक नाम बताओ। कमांड इकोनॉमी, बिकॉज दे वर्क अंडर द कमांड ऑफ गवर्नमेंट और द सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी। लिख लो। अभी इकोनॉमी एग्जिस्ट कर रहा है क्या? नहीं, पहले एग्जिस्ट करता था। नेक्स्ट क्लास ये चैप्टर को हम लोग वाइंड अप करेंगे और आप अपना मैट भी लेकर आओगे, स्टडी मैट, ठीक है? और प्रिपेयर करके आओगे, हम लोग क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। हाँ, मिल जाएगा विद इन दिस वीक, विद इन दिस वीक यू टू गेट इट। कोई बात नहीं, मैट स्टॉक आउट हो गया, भोजन को मैट नहीं मिला। मैं आपको ना क्वेश्चंस का कम से कम हार्ड कॉपी दे दूंगी, आप सॉल्व कर लेना क्लास में मेरे साथ, ओके? हाँ, क्यूबा, CUBA, क्यूबा। ए प्लीज सेटल डाउन, डोंट टॉक एंड पैनिक लाइक दिस, जस्ट बी सीटेड। अभी मेरे को एक दो तो बात करना है आप लोगों से। मतलब ऐसे भागने का रहता है तुम लोगों को, जिससे कहाँ जाओगे? यहीं तो रहना है, दूसरा क्लास है। हो गया क्या यहाँ तक? एवरीवन, मिक्स इकोनॉमी लिखोगे? हाँ, ठीक है, नेक्स्ट क्लास लिखा देंगे, कोई बात नहीं। अब ज्यादा बचा नहीं, ये चैप्टर खत्म है ऑलमोस्ट, ठीक है? एक बार 5 मिनट में हम लोग पूरा स्टार्टिंग से रिवाइज करेंगे आज जो भी पढ़े हैं। रेडी हो क्या? हम पूछेंगे और आप आंसर दोगे, ठीक है?
चलो बताओ, टू ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक्स, नंबर वन माइक्रो, नंबर टू मैक्रो. माइक्रो इकोनॉमिक्स इज डिराइव फ्रॉम अ ग्रीक वर्ड, माइक्रो मीनिंग स्मॉल. माइक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद द इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग एंड नॉट विद द डिसीजन मेकिंग ऑफ अ कंट्री एज अ होल. विच ब्रांच इज कॉल्ड एज एग्रीगेटिव इकोनॉमिक्स? ठीक से बोलो. विच इकोनॉमिक्स डील्स विद द प्रॉब्लम ऑफ रिसोर्स एलोकेशन? माइक्रो. कंज्यूमर बिहेवियर? माइक्रो. जीडीपी? मैक्रो. इन्फ्लेशन? मैक्रो. अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम इन इंडिया? लॉकआउट एट टेलको? माइक्रो. वेरी गुड, समझ में आ गया तो सब ठीक है. इकोनॉमिक्स इज अ साइंस और एन आर्ट? बोथ. प्योर साइंस है क्या? कौन सा साइंस है? सोशल साइंस. वेरी गुड. इकोनॉमिक्स को साइंस बोला गया चार रीजंस की वजह से. नंबर वन, सिस्टमेटाइज बॉडी ऑफ नॉलेज एस्टैब्लिशिंग कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप. नंबर टू, फोरकास्टिंग मेजरमेंट. खुद का क्या है? मेथोडोलॉजिकल एपरेटस. इकोनॉमिक्स आर्ट है, ये बात किसने बोला? जेम कीन्स. आर्ट का मतलब क्या है? एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज इनटू प्रैक्टिस. इकोनॉमिक्स इज नॉट अ प्योर साइंस, इट इज अ सोशल साइंस बिकॉज इट इन्वॉल्व्स डीलिंग विथ ह्यूमन बिहेवियर विच इज वेरी कॉम्प्लेक्स एंड डिफिकल्ट टू प्रेडिक्ट. साइंस में कौन सा साइंस है? नॉर्मेटिव की पॉजिटिव? पॉजिटिव किसने बोला? रॉबिन. नॉर्मेटिव किसने बोला? मार्शल एंड पिगो. पॉजिटिव साइंस का मतलब क्या है? वॉट इकोनॉमी इज. नॉर्मेटिव क्या बोलता है? वॉट इकोनॉमी इज एंड वॉट इट शुड बी, हाउ शुड बी द थिंग्स. पॉजिटिव साइंस का एक एग्जाम्पल. अच्छा, पॉजिटिव साइंस क्या कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप बताता है? नॉर्मेटिव क्या पास करता है? वैल्यू जजमेंट. पॉजिटिव का एग्जाम्पल, स्मोकिंग इज इंजूरियस या स्मोकिंग कॉजेज कैंसर. उधर बताओ नॉर्मेटिव का, स्मोकिंग कॉजेज कैंसर एंड देयरफॉर वेरी गुड, गवर्नमेंट शुड पुट अ बैन. जहां जजमेंट सोल्यूशन पता चल रहा है, एथिक्स पता चल रहा है, वो क्या हो गया? नॉर्मेटिव. वेरी गुड, क्लियर है यहां तक? फिर मेरे को बताओगे व्हाट आर द फोर सेंट्रल इकोनॉमिक प्रॉब्लम. नंबर वन, व्हाट टू प्रोड्यूस, हाउ टू प्रोड्यूस, फॉर हूम टू प्रोड्यूस, व्हाट प्रोविजन शुड बी मेड फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ. व्हाट प्रोविजन शुड बी मेड फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ में फॉलो द कॉन्सेप्ट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट. व्हाट आर द थ्री टाइप्स ऑफ इकोनॉमीज? नंबर वन कैपिटलिस्टिक, सोशलिस्टिक, मिक्स्ड. कैपिटलिस्टिक का और एक नाम क्या है? लेसेस फेयरी इकोनॉमी, विच मीन्स नो इंटरफेरेंस ऑफ गवर्नमेंट. सोशलिस्टिक इकोनॉमी इज ऑल्सो कॉल्ड एज कमांड इकोनॉमी. प्रॉफिट मोटिव कहाँ है? कैपिटलिस्टिक. सर्विस मोटिव कहाँ है? सोशलिस्ट. कंज्यूमर सॉवरेनिटी कहाँ है? कैपिटलिस्टिक. कहाँ पे मार्केट फोर्सेस, प्राइस मैकेनिज्म फ्रीली ऑपरेट्स? कैपिटलिस्टिक. कहाँ पे देयर इज अ सेंट्रल प्लानिंग कंट्रोलिंग अथॉरिटी? सोशलिस्टिक. कहाँ पे गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस बहुत ज्यादा है? और अगर गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस ज्यादा है तो आपको पता है गवर्नमेंट ऑफिसर्स में करप्शन होता है, फेवरेटिज्म होता है, वेयर प्रमोशन इज बेस्ड ऑन सीनियोरिटी एंड नॉट ऑन टैलेंट, दैट इज कॉल्ड एज करप्शन, रेड टैपिज्म, ब्यूरोक्रेसी. तो ये पॉइंट ऐड कर लेना खाली. कहां पे बताओ? सोशलिस्टिक. इट सफर्स फ्रॉम लिमिटेशन है ना इसका. तुमको पूछ सकता है ना ये सब लिमिटेशन किसका है, कौन से इकोनॉमी का, तो क्या होगा आंसर? सोशलिस्ट, सोशलिस्टिक. मिक्स्ड अभी पढ़ाई नहीं है ना. हाँ, इंडिया इज एन एग्जांपल ऑफ दैट. मिक्स्ड अभी तुम लोग को नेक्स्ट क्लास पढ़ाएंगे, तुम लोग पढ़ाने नहीं दिया आज मेरे को, ठीक है? सो लेट अस कीप द क्लास टिल हियर गाइज. आई होप आपको मजा आया आज का क्लास करके. अब नेक्स्ट क्लास मिले हम लोग. नेक्स्ट क्लास क्या होगा बताओ? लॉ तो होगा. इकोनॉमिक्स का नेक्स्ट क्लास में क्या होगा? ये वाला चैप्टर खत्म होगा और क्वेश्चन आंसर होगा. क्वेश्चन आंसर तभी आएगा जब आपने दोनों क्लास अच्छे से पढ़कर आए हो. तो जो भी बच्चा, जो पापी बच्चा है, पहला क्लास छोड़ रखा है, खत्म करके आना, अपना पुराना पाप खत्म करके आना, समझ में आ रहा है? तभी तीसरा क्लास में मजा आएगा, ठीक है? और उसके बाद से जो हम लोग का नया चैप्टर स्टार्ट होगा उसमें तुमको मजा आने वाला है, बिकॉज दैट विल बी हाईली टेक्निकल एंड प्रैक्टिकल. अभी तक जो भी पढ़ रहे थे इकोनॉमिक्स में क्या था? थ्योरेटिकल. ओके, तो सुनो, अगर अभी तक आपने एडमिशन नहीं लिया एमईपीएल में, यूट्यूब वाले बच्चे, खाली तीन क्लास का मजा यूट्यूब में मिलेगा. फिर हम लोग रेगुलर एमईपीएल ऐप में शिफ्ट हो जाएंगे, और या तो फेस टू फेस अवेल करो कोलकाता वाले सेंटर में आकर. ट्रिपल डब्ल्यू डॉट एमईपीएल क्लासेस डॉट कॉम में विजिट करना है,
www.mepl classes.com में विजिट करना है, कोर्सेज में जाना है, CA फाउंडेशन, CMA फाउंडेशन, CSEET, प्लीज हैंग ऑन देयर, वेट वेट, डू नॉट डिस्टर्ब, स्टे, CA फाउंडेशन, CMA फाउंडेशन, CSEET, इसके लिए आपको क्या करना है बताओ, जल्दी से एनरोलमेंट करवाना है, जो भी लेटेस्ट प्रोमो कोड चल रहा है अप्लाई करोगे फर्दर डिस्काउंट मिलेगा, सो दीज आर द प्रोडक्ट्स अवेलेबल, गो एंड ग्रैब द अपॉर्चुनिटी बिफोर इट गेट्स लेट। अगर आपको मजा आ रहा है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताना आज का सेशन कैसा था, ठीक है, थैंक यू ऑल ऑफ यू, बाय एवरीवन, टेक केयर, लॉट्स ऑफ लव, फेस टू फेस वाले बच्चे मेरे को दो मिनट के लिए रुके।